तो आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कैसे किसी भी चीज़ का साउंड इफेक्ट ले सकते हो, लाइक बार्किंग ऑफ डॉग, कार ड्राइविंग, और ये सब आपको मिलेंगे बिल्कुल फ्री विदाउट कॉपीराइट क्लेम। तो सबसे पहले आप क्रोम ओपन कर लीजिए, उसके बाद वहाँ पे सर्च कीजिए youtube.com। youtube.com सर्च करने के बाद आपको डेस्कटॉप साइड ऑन कर लेना है। मेरा हो गया। अब आपको यहाँ पे राइट साइड में पेंसिल पे क्लिक कर लेना और यहाँ पे फीचर्स लिख देना है, FEATURES। सॉरी। तो गाइस क्लोज करने के बाद अभी मैं क्लोज कर चुका हूँ। आपको लेफ्ट साइड में बिल्कुल लास्ट में एक आइकन दिखेगा, बिल्कुल लास्ट में आपको उस पर क्लिक कर देना है। हाँ देखो, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। इस पर क्लिक कर देना है बिल्कुल लास्ट में, ऑडियो लाइब्रेरी। अब यहाँ पे हो चुका है ओपन। अभी आपको कोई सा भी मतलब आप सुन सकते हो। यहाँ पे देता हूँ, कॉपीराइट फ्री है ये सारे। और डाउनलोड कैसे करना मैं आपको ये भी बताता हूँ। डाउनलोड कैसे करना है, तो आपको नीचे की तरफ स्लाइड करना है, राइट साइड की तरफ स्लाइड, डाउनलोड पे क्लिक कर देना है।